दुनिया के 3 ऐसे रेलवे ट्रैक जिन पर सफर करके बस आप यही कहेंगे मैं माता क्यों हूँ जो इसमें आया। नंबर 3 पर है द ट्रेन टू द क्लाउड। समुद्र तल से 4000 मीटर की ऊंचाई, 29 पुल और 21 टनल के साथ ये ट्रेन बादलों को चीरते हुए आगे बढ़ती है। इसका निर्माण 1920 में हुआ था। यह ट्रेन 16 घंटे में 217 किलोमीटर का सफर करती है। जिन लोगों को ऊंचाई से डर लगता है खत्म। नंबर 2 पर है एसो मिनामी रूट। ये ट्रेन रूट जापान के सबसे बड़े सक्रिय ज्वालामुखी कुमामोतो के बगल से गुजरती है। इसके खतरे का अंदाजा बस इसी बात से लगा सकते हैं कि ज्वालामुखी कभी भी फट सकता है। सफर में लावा से जले पेड़ भी देखने को मिलते हैं। नंबर 1 पर है मैकलोंग रेलवे मार्केट ट्रैक। वैसे तो खुली जगह पर बाजार लगता है, पर इधर रेलवे ट्रैक पर ही लगता है। यहाँ पर कई बार एक्सीडेंट भी हो जाता है। जैसे ही ट्रेन आती है तो सभी अपना बोरिया बिस्तर पहली फुर्सत में बांध लेते हैं। ऐसी वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।